सुबह की नर्म धूप जंगल के पेड़ों पर बिखर रही थी और हर ओर शांति पसरी थी। तभी एक शरारती बंदर उछलता कूदता जंगल में दाखिल होता है, कभी इधर कभी उधर। वो बहुत ही नटखट था। अचानक उसे हवा में कुछ मीठी सी खुशबू आई। ओह, शहद! उसकी आंखें चमक उठी। वो धीरे धीरे पेड़ पर चढ़ा और छत्ते तक पहुंच गया। और फिर क्या, शहद चखना शुरू। पर जैसे ही उसने 2 बूंद और चखी, छत्ते से निकली गुस्से से भरी मधुमक्खियां। बंदर की आंखों में डर और पांव में बिजली। वो कूदता भागता पेड़ से नीचे उतरा और मधुमक्खियां उसके पीछे। आखिरकार वो एक झाड़ी में जाकर छिप गया। चेहरे पर शहद और मुस्कान दोनों साथ थे। थोड़ा रुककर, याद रखो, लालच करोगे तो डंक भी सहोगे।